अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम देखेंगे हम कैसे एक सिंपल कीबोर्ड का यूज़ करते हुए एक मैकेनिकल कीबोर्ड वाली वाइब ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सिंपली आपने अपना ब्राउज़र ओपन कर लेना है। फिर यहाँ पे आपने सर्च करना है मैक वाइब्स। तो यहाँ पे आपने सिंपली डाउनलोड पे क्लिक करना है एंड यहाँ से आपने विंडोज़ सेटअप को डाउनलोड कर लेना है। सेटअप जो डाउनलोड हो गया है हम इसे ओपन करेंगे। आपने सिंपली नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। फिनिश। तो ये है हमारा ऐप। यहाँ से हम कोई भी साउंड इफ़ेक्ट जो है वो सिलेक्ट कर मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ चेरी एमएक्स ब्लैक पीबीटी की कैप्स एंड सिंपली यहाँ से आपने वॉल्यूम को सिलेक्ट कर लेना है। कम ज़्यादा भी आप लोग कर सकते हैं। इसके बाद आपने सिंपली यहाँ पे कुछ भी टाइप करके चेक करना है। तो आप चेक कर सकते हैं हम कुछ भी टाइप कर रहे हैं तो हमें जो है वो साउंड सुनाई दे रहा है लाइक मैकेनिकल कीबोर्ड। डिफरेंट कीज़ के लिए डिफरेंट साउंड है लाइक बैक स्पेस, स्पेस एंड अदर की। और दूसरी भी कीज़ के लिए अलग-अलग साउंड है। तो ये था वो सिंपल मेथड जिससे हम एक सिंपल कीबोर्ड को यूज़ करते हुए मैकेनिकल कीबोर्ड की वाइब ले सकते हैं। तो इस वीडियो के लिए इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।